दोस्तों बाइक चलाते समय चैन के अंदर से कट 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 आवाज़ आती रहती है। हर एक राउंड में ऐसा आवाज़ आएगी जो कट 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 ऐसे करती रहती है। जबकि चैन सेट बिल्कुल सही होता है, चैन सेट ख़राब नहीं होता है और ना ही चैन लूज़ रखती है, फिर भी ये आवाज़ आती रहती है। उस कंडीशन में आपको क्या चीज़ चेंज करनी है, ये लॉक कट जाता है जिसके कारण ये आवाज़ कट कट आती है। जैसे ये चैन की गिरारी को पचड़ती है ऊपर वाले फ्रंट स्प्रोकेट पर, और हर राउंड में एक बार आवाज़ आएगी कट कट कट। तो ये पार्ट हमें चेंज कर देना है। ये सिर्फ 20 रुपये का आता है। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।